हेलो एवरीवन, दिस इज अमराधा दुबे वंस अगेन बिफोर यू विद द सेकंड पार्ट ऑफ द स्टोरी द टाइगर किंग रिटन बाय काल्की. इन द फर्स्ट वीडियो आई हैव एक्सप्लेन द चैप्टर इलैबोरेटिवली एंड इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू डिस्कस द शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस इम्पॉर्टेंट फॉर बोर्ड एग्जाम्स एंड इन द सीक्वेंस दे विल अपियर इन द चैप्टर इटसेल्फ. सो लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन, दैट इज How did the Tiger King get his name? So, when the Tiger King was born and 10 days old, an astrologer predicted that one day this prince will have to die. So, the 10 days old child began to speak and said, Oh wise prophet, it's known to everybody that whosoever has taken birth in this earth is one day going to die. So there will be some sense in it if you tell me the way of the death, and that then he is informed that he will be killed by a tiger. So after this he takes a vow to kill all the tigers, and he became famous with the name of the Tiger King. So next question, explain the way in which the Tiger King was brought up. So the Tiger King was brought up in an English way. He drank the milk of an English cow. He was brought up by an English nanny. He was tutored by an English teacher, and he used to watch English movies like all the crown princes of all the states at that time. Next, what was the celebration time for the tigers of the Pratibandhapuram? After getting information from the astrologer that he will be killed by the 100 tiger, the Tiger King take an oath that he will attend all the matters in the kingdom only after killing 100 tigers. उसने एक मुनादी करवा दी राज्य में कि कोई भी अब टाइगर्स को नहीं मारेगा, कोई एक स्टोन भी उठा के टाइगर्स की ओर नहीं मार सकता. अगर ऐसा करता है तो उसे उसकी संपत्ति को राज्य जो है वो जब्त कर लेगा. सो इनडायरेक्टली इट वॉज अ सेलिब्रेशन टाइम फॉर द टाइगर्स बिकॉज नाउ दे न्यू दैट दे आर सपोज टू बी किल्ड ओनली बाय द टाइगर किंग. सो दे हैव टू बी वेयर ऑफ ओनली वन पर्सन एंड दे डोंट हैव टू डील विद द डेंजर्स फ्रॉम ऑल साइड्स. नेक्स्ट, वॉट वॉज द डेंजर टू द थ्रोन ऑफ महाराजा और द किंगडम ऑफ महाराजा एंड हाउ डिड ही अवॉइड दिस डेंजर. सो यू विल आंसर लाइक दिस. वंस द हाई रैंकिंग ब्रिटिश ऑफिसर विजिटेड प्रतिबंधपुरम एंड डिजायर टू हंट अ टाइगर बट ही वॉज रिफ्यूज्ड. सो ही एक्सप्रेस द डिजायर दैट ही जस्ट वॉन्टेड टू बी फोटोग्राफ्ड विद द डेड टाइगर अलॉन्ग विद अ गन इन हिज हैंड. But he was refused for this also. In this way, the Tiger King had offended a British officer that was not desirable in that time. So, how did he retain his kingdom? His kingdom was in danger now, and how did he retain it? He sent 50 diamond rings from a British jeweler in Calcutta and sent the samples of 50 rings to the wife of the British officer. He thought that one or two will be taken by the good lady, but she kept all of them and he got a bill of rupees 3 lakh. So he lost rupees 3 lakh, but ultimately he managed to retain his kingdom. Next question. What was a danger to the mission of the Maharaja? How did his mission came to a standstill? When Maharaja killed 70 tigers, the Tiger King, the tiger population got extincted in the kingdom of Pratibandhapuram. 70 tigers को मारने के बाद tiger population जो थी वो खत्म हो गई प्रतिबंधपुरम से. तो अब क्या किया जाए? सो द टाइगर किंग डिड्यूस्ड ही कॉल्ड हिज दीवान एंड आस्क्ड हिम टू टेक एन असेसमेंट कि उसके आसपास के राज्यों में किस राज्य के जंगलों में सबसे ज्यादा टाइगर्स हैं. नेक्स्ट ही ऑर्डर्ड हिम टू फाइंड आउट वेदर दैट किंगडम हैज अ गर्ल टू मैरी और नॉट.
और फिर उसके बाद ये सब पता करने के बाद उसने एक ऐसे किंगडम की राजकुमारी से शादी की जहां बहुत सारे टाइगर्स थे। एंड एवरी टाइम ही यूज्ड टू विजिट हिज फादर इन लॉ ही किल्ड 5 or 6 टाइगर्स एंड दस ही गॉट सक्सेसफुल इन किलिंग 99 टाइगर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट वाज द कंडीशन ऑफ द महाराजा आफ्टर किलिंग 99 टाइगर्स। The Maharaja was extremely anguished. He was very sad. There was a single thought perplexing him during day and night. Din aur raat usko ek hi khayal rehta tha. His anxiety was on a fever pitch because he knew that only one tiger was left to meet his tally of 100 tigers. And after killing 100 tigers, he will not have a single reason to worry or fear in this world. So he was very restless after killing 100 tigers. How did that 100 tiger arranged? 100 tiger जो था वो arrange कैसे किया गया? तो arrange कैसे किया गया? ये बड़ा important है क्योंकि उसको कहीं भी कोई tiger मिला नहीं था. So the Diwan of Maharaja was having a tiger in the basement of his house that was bought long years ago from a zoo at Madras. तो मद्रास के एक चिड़ियाघर से बहुत पहले एक टाइगर खरीद के वो लाए थे और उसे उन्होंने बेसमेंट में बांध रखा था. So he got the same tiger out and pushed him into the car and drove him to the place where that Maharaja was hunting. He left this tiger there where he got himself presented before the Tiger King. The Tiger King got an aim and killed that tiger. So what happened to the 100 tiger? The tiger which was shot by the Tiger King did not actually die. It was an old tiger who got shocked by the loud noise of the bullet और वो घबरा गया और baffled होके वो बेहोश हो गया. And it turned into a crumpled heap और वो वहां गिर गया. जब और जो असिस्टेंट हंटर्स थे वो उसके पास आए और उन्होंने देखा कि ये तो मरा नहीं है. दे डिड नॉट वॉन्ट टू पुट देअर जॉब्स एट द रिस्क बाय टेलिंग महाराजा दैट हिज एम हैड बीन मिस्ड. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने खुद ने अपनी बंदूक लिया और उस टाइगर को शूट कर दिया और शूट करने के बाद वो टाइगर मर गया. और राजा को ऐसा लगा शायद ही हैड किल्ड द 100 टाइगर्स बट एंड एक्चुअली महाराजा हैड नॉट किल्ड द 100 टाइगर. इट वॉज लेटर किल्ड बाय द हंटर्स इट्स हिमसेल्फ. नेक्स्ट, सो वॉट वॉज द रीजन ऑफ द महाराजा'स डेथ और वॉट वॉज द आयरनी अबाउट द डेथ ऑफ महाराजा और हाउ डिड द 100 टाइगर टुक इट्स रिवेंज अपॉन द टाइगर किंग. ये किसी भी तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है. बेसिकली इट इज अबाउट द एंड ऑफ द स्टोरी. हाउ डज दिस स्टोरी एंड, तो आपको बताना होगा द व्हेन द थर्ड इट वॉज द थर्ड बर्थडे ऑफ द प्रिंस और द महाराजा'स सन. सो ही वॉन्टेड टू हैव अ वंडरफुल गिफ्ट फॉर हिम. ही वेंट टू द मार्केट ऑफ प्रतिबंधपुरम एंड गॉट अ wooden tiger toy as a gift for him. This tiger toy was carved by an unskilled carpenter and it had slivers and quills in its surface and one of the sliver got pierced in the hand right hand of Maharaja. His hand got infected. It turned into a suppurating hole. और doctors, the three surgeons were called upon to operate upon him and they performed the operation but the Maharaja died. So in this way the 100 tiger took its revenge upon the Tiger King. And irony in this fact is that कि महाराजा ने अपने आप को बचाने के लिए 100 टाइगर्स को की जान को ले लिया. रेकलेसली वो टाइगर्स को एक के बाद एक मारते रहा कि ताकि उसको टाइगर्स के थ्रू नहीं मरना पड़े, लेकिन अल्टीमेटली वो एक टाइगर के द्वारा ही मारा गया, चाहे वो एक लकड़ी का ही टाइगर क्यों ना हो.
So these were the short answer type questions. And now let's take the higher order thinking skill questions, where only two questions are important and they can be asked in any way. किसी भी तरीके से घुमा फिरा के पूछे जा सकते हैं. One tip for you is that you have to prepare the summary of the chapter. आप summary अगर तैयार कर लेते हैं तो किसी भी तरीके से अगर question आ जाता है तो आप उसको उसका आंसर कर सकते हैं. तो पहला क्वेश्चन जो इससे बनता है, जो लॉन्ग क्वेश्चन बनता है, वो आता है यू हैव टू कमेंट ऑन द रूथलेस पीपल ऑफ रूथलेस एटीट्यूड ऑफ द पीपल हु आर इन पावर अबाउट द नेचर एंड द वाइल्ड लाइफ. तो जो पावरफुल लोग होते हैं उनका नेचर के प्रति, उनका वाइल्ड लाइफ के प्रति जो रूथलेस एटीट्यूड है उस पर आपको कमेंट करना है. तो जैसे कि हमने इस चैप्टर में देखा, टाइगर किंग जो कि एक राजा है, वो एक सिर्फ एक प्रेडिक्शन को सुन के कि एक दिन वो एक टाइगर के द्वारा मारा जाएगा, वो रेकलेसली एक मिशन लॉन्च कर देता है और टाइगर्स के पीछे पड़ जाता है और एक के बाद एक करके वो 100 टाइगर्स को मार देता है. इसका मतलब वो एक इररेपरेबल लॉस क्रिएट करता है नेचर के लिए, वाइल्ड लाइफ के लिए. ये शो करता है अगर वो राजा नहीं होता तो शायद उसके इस एक्ट को लोग ऑब्जेक्ट करते, शायद उसका विरोध करते, शायद उसको समझाते या किसी ना किसी तरीके से उसको ये रियलाइज कराते दैट व्हाटएवर ही इज डूइंग इज रॉन्ग. लेकिन ऐसा नहीं हुआ. तो ये जो पावरफुल लोग हैं उनके मन में इतनी ज्यादा रूथलेसनेस भरी हुई है, वो अपने सेल्फिश मोटिव्स के लिए वो इतने ज्यादा ये क्या कहते हैं, नेचर को, वाइल्ड लाइफ को नुकसान पहुंचा देते हैं कि कई बार ये बहुत ही एक अनसस्टेनेबल लॉस तक पहुंच जाता है. वो अपनी पावर के गुरूर में होके, अपनी कंसीट में होके, अपने प्राइड में होके वो लोग एरोगेंस में वो लोग नेचर को चैलेंज करते हैं, नेचर की सत्ता को चैलेंज करते हैं और वो ये भूल जाते हैं दैट दे देमसेल्व्स आर वन ऑफ द पार्ट ऑफ द नेचर अलोंग विद द वाइल्ड लाइफ. वो उस पृथ्वी पर, उस नेचर पर उन वाइल्ड लाइफ का भी उतना ही हक है जितना कि हमारा है, क्योंकि हम भी उनके एक पार्टनर की तरह ही हैं. लेकिन ऐसा होता नहीं है और ये लोग किसी भी तरीके से नेचर को नुकसान पहुंचाते रहते हैं, जैसा कि यहाँ पर इस स्टोरी में टाइगर किंग ने किया और एक लेवल तक वो टाइगर्स को मारते और नेचर को नुकसान पहुंचाते चला. दूसरा जो क्वेश्चन बनता है इससे, समरी के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया, एक क्वेश्चन जो बनता है वो बनता है अबाउट द कैरेक्टर स्केच ऑफ द टाइगर किंग, कि टाइगर किंग के कैरेक्टर स्केच को आपको एनालाइज करना है. तो टाइगर किंग के इस कैरेक्टर स्केच को हम कुछ हेडिंग्स में एनालाइज कर सकते हैं. द फर्स्ट वन इज ब्रेव येट कावर्ड. अब ब्रेव हम क्यों कहते हैं, शुरुआत में इंट्रोडक्शन में नरेटर ने खुद ही कहा है दैट दिस वाज अ मैन ऑफ इनडोमिटेबल करेज. उसका एक अनकंपेरेबल करेज था उसके अंदर दैट ही लॉन्च्ड एंड कैरीड आउट अ मिशन टू किल 100 टाइगर्स सक्सेसफुली. इवन देयर वर सम टाइम्स व्हेन ही गॉट द मार्क मिस्ड, लेकिन वो बेयर हैंड्स वो टाइगर्स के साथ लड़ा एंड एवरी टाइम इट वॉज द महाराजा हु वॉन. तो ये शो करता है कि वो कितना ब्रेव है, लेकिन वो साथ ही कावर्ड भी है. क्यों वो कावर्ड है? इसीलिए वो सिर्फ इतनी सी बात सुन के डर जाता है कि वो एक दिन मारा जाएगा, और ये सुन के कि वो टाइगर के द्वारा मारा जाएगा वो पूरा का पूरा मिशन, पूरी की पूरी लाइफ डेडिकेट कर देता है कि अपने टाइगर हंटिंग मिशन को पूरी लाइफ डेडिकेट करता है. वो दुनिया की हर चीज छोड़ देता है, अपने किंगडम को छोड़ देता है, अपनी फैमिली को छोड़ देता है, क्योंकि अल्टीमेटली उसको सिर्फ और सिर्फ एक ही बात ध्यान है कि उसे टाइगर्स को मारना है, सो दैट ही कैन ओवरकम हिज फियर ऑफ डेथ which is supposed to be coming to him by a tiger. तो हम कह सकते हैं कि वो brave तो है ही, लेकिन साथ ही वो उतना ही coward है. Next is selfish. This man is has selfish nature. हम from the very starting we see
कि वो किसी के भी बारे में नहीं सोचता है। जब शुरू में हम देखते हैं वो अपने किंगडम के बारे में नहीं सोचता, जब वो कहता है कि सारे पॉलिटिकल इश्यूज को डील कब करेगा, जब वो 100 टाइगर्स को मार लेगा, ठीक है। सेकंड में जब हम देखते हैं कि वो अपने किंगडम को बचाने के लिए सिर्फ कि ब्रिटिश ऑफिसर को यहां परमिशन ना देनी पड़े, वो 3 लाख वर्थ के डायमंड रिंग्स जो है वो उसकी वाइफ को भेज देता है, वो पैसा जो शायद बहुत तरीके से फ्रूटफुली उसके स्टेट के लिए यूज हो सकता था, लेकिन वो ऐसा नहीं करता और उस पूरे पैसे को स्टेट पे लगा देता है। ऐसे ही वो शादी भी एक मैट्रिमोनियल अलायंस बनाता है। वो शादी सिर्फ इसलिए करता है सो दैट ही कैन एवरी टाइम गो विजिट हिज फादर इन लॉ एंड किल हिज टाइगर एंड एड टू हिज टैली ऑफ किलिंग 100 टाइगर्स। नेक्स्ट इज फूलिश येट वाइज। अब फूलिश क्यों है? फूलिश इसलिए है कि एक छोटे एक आदमी की भविष्यवाणी के पीछे पागल होके उसने अपने पूरी लाइफ का डायरेक्शन ही चेंज कर दिया। उसने सब छोड़ दिया है और सिर्फ एक ही चीज पर अपना ध्यान लगाया हुआ है, दैट इज टाइगर हंटिंग। ही टेक्स मैनी स्टेप्स विच आर एन एक्ट ऑफ फूलिशनेस, जो किसी भी तरीके से एक सभ्य और समझदार आदमी नहीं कर सकता है। येट वाइज। और वाइज क्यों है? क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो हम वहां पर देखते हैं कि जैसे कि when he offended the British officer and his kingdom is in danger, तो वो क्या करता है, वो samples लेता है diamond rings के British ज्वेलर्स ऑफ कैलकटा से मंगाता है और उसको British officer की वाइफ को बेचता है, ताकि वो अगर वो खुश हो गई तो obviously British officer भी खुश ही रहेगा और उसके राज्य को कोई खतरा नहीं होता है। तो इस तरीके से वो वाइज भी है। नेक्स्ट इज impulsive इज द पर्सन जो बहुत क्विकली रिएक्ट करता है विदाउट गिविंग अ सेकेंड थॉट, ही रिएक्ट। तो यहां पर हम राजा को कई जगह पर ऐसा देखते हैं व्हेन ही गिव्स एन इम्पल्सिव रिएक्शन। फॉर एग्जांपल एट द टाइम ऑफ द प्रेडिक्शन व्हेन ही ग्रोज दैट बीवेयर टाइगर्स, राइट। एंड नेक्स्ट व्हेन जब उसको इन्फॉर्मेशन मिलती है कि गांव में टाइगर शायद अपने काम पे है, क्योंकि वो वहां पे भेड़े जो है वो गायब हो रही है, वो तुरंत ऑर्डर देता है कि अब इनका 3 सालों का टैक्स जो है वो माफ कर दिया जाएगा। और जब कई दिन वहां स्पेंड करने के बाद भी उसको टाइगर नहीं मिलता है तो वो फिर से ऑर्डर करता है कि आज के बाद इनका सारा जो टैक्स है वो डबल कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये बड़े ही इंपल्सिव रिएक्शन है, वो कुछ सोचता नहीं है, उसको जो मन में आता है वो तुरंत ही कर देता है। नेक्स्ट इज रूथलेस। ही इज वेरी क्रूअल, जो कि हम थ्रू आउट द स्टोरी वी हैव एन आइडिया दैट ही इज सो रूथलेस, जो लगातार बिना ये केयर किए कि कितना नुकसान वो नेचर को वाइल्ड लाइफ को पहुंचा रहा है, कितना नुकसान, कितने हर्ट कर रहा है वो टाइगर्स को, पॉपुलेशन को कितना हर्ट कर रहा है, वो बिल्कुल इसके बारे में नहीं सोचता है और बहुत ही वाइल्डली वो एक के बाद एक 100 टाइगर्स को मारते चला जाता है। इसका मतलब वो रूथलेस भी है। एंड लास्ट इज इररिस्पॉन्सिबल। सो देर इज नो डाउट इन द फैक्ट that this man is highly irresponsible because he does not perform any of the responsibility which are supposed to be performed by him throughout the story. चाहे जब उसके उसके राजा के तौर पे वो एकदम फेल होता है, जब वो अपने राज्य के ध्यान का कोई ध्यान नहीं रखता और सिर्फ टाइगर हंटिंग में लगा रहता है, वो अपनी वाइफ के प्रति उसका कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी नहीं करता है, क्योंकि वो तो शादी ही इसीलिए करता है, इट वॉज अ मैट्रिमोनियल अलायंस, वो शादी ही इसलिए करता है ताकि वो वहां जाके अपने टाइगर्स को मार सके। वो एक पिता भी अच्छा नहीं है, क्योंकि 3 साल का होने तक उसको अपने बेटे के लिए कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी उसने पूरी नहीं की है। इवन उसका रेकलेस एटीट्यूड तो तभी दिख जाता है जब वो शॉपकीपर से उस गिफ्ट को लेता है, उस टाइगर टॉय को लेता है और उसका पेमेंट भी नहीं करता और उसको कहता है कि ये तुम्हारी तरफ से एक गिफ्ट है। तो हम पूरे चैप्टर में कई ऐसे इंस्टेंसेस देखते हैं जो प्रूव करते हैं कि टाइगर किंग इज हाईली irresponsible. So these were the question answer of the chapter, and that's all with this story, The Tiger King. Thank you. Have a good day.